ओम श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विजयते। श्री रामचरितमानस द्वितीय सोपान अयोध्या कांड। रहसी रान राम रुख पाई, बोली कपट सनेहु जनाई। शपथ तुम्हार भरत के आना, हेतु न दूसर में कछु जाना। रानी कैकेयी श्री रामचंद्र जी का रुख पाकर हर्षित हो गई और कपटपूर्ण स्नेह दिखाकर बोली, तुम्हारी शपथ और भरत की सौगंध है, मुझे राजा के दुख का दूसरा कुछ भी कारण विदित नहीं है। तुम अपराध जोग नहीं ताता, जननी जनक बंधु सुखदाता। राम सत्य सब जो कछु कहु, तुम पितुमात वचन रत अहु। हे तात, तुम अपराध के योग्य नहीं हो, तुमसे माता पिता का अपराध बन पड़े यह संभव नहीं है। तुम तो माता पिता और भाइयों को सुख देने वाले हो। हे राम, तुम जो कुछ कह रहे हो वह सत्य है। तुम पिता माता के वचनों के पालन में तत्पर हो। पितहि बुझाए कहूँ बल सोई, चौथे पन जिहि अजस न होई। तुम सम सुवन सुकृत जेहि दीने, उचित न तास निरादरु कीने। मैं तुम्हारी बलिहारी जाती हूँ, तुम पिता को समझा कर वही बात कहो, जिससे चौथेपन बुढ़ापे में इनका अपयश न हो। जिस पुण्य ने इनको तुम जैसे पुत्र दिए हैं, उसका निरादर करना उचित नहीं है। लाग है कुमुख वचन शुभ कैसे, मगह गया दिक तीर्थ जैसे। राम है मातु वचन सब भाए, जिम सुर सर गत सलिल सुहाए। कैकेयी के बुरे मुख से ये शुभ वचन कैसे लगते हैं, जैसे मगध देश में गया आदिक तीर्थ। श्री रामचंद्र जी को माता कैकेयी के सब वचन ऐसे अच्छे लगे, जैसे गंगा जी में जाकर अच्छे बुरे सभी प्रकार के जल शुभ और सुंदर हो जाते हैं। गई मूर्छा राम ही सुमिर नृप फिर करवट दीन। सचिव राम आगमन कहे, विनय समय समकीन। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु सुत दशरथ अजिर बिहारी। दीन दयाल विरधु संभारी, हरहुनाथ मम संकट भारी। इतने में राजा की मूर्छा दूर हुई। उन्होंने राम का स्मरण करके राम राम कहकर फिर कर करवट ली। मंत्री ने श्री रामचंद्र जी का आना कहकर समयानुकूल विनती की। अवन पाकन राम पगुधारे, धरि धीरज तव नयनो घारे। सजीव संवार राहु बैठारे, चरण परत नप राम निहारे। जब राजा ने सुना कि रामचंद्र जी पधारे हैं, तो उन्होंने धीरज धर के नेत्र खोले। मंत्री ने संभाल कर राजा को बैठाया। राजा ने श्री रामचंद्र जी को अपने चरणों में प्रणाम करते हुए देखा। लिए स्नेह बिकल और लाई, गे मन मन हो फनिक फिर पाई। राम है चितय रहु नर नाहु, चला बिलोचन बार प्रवाहु। इस स्नेह से बिकल राजा ने राम जी को हृदय से लगा लिया, मानो सांप ने अपनी खोई हुई मणि फिर से प्राप्त कर ली हो। राजा दशरथ जी श्री राम जी को देखते ही रह गए। उनके नेत्रों से आंसुओं की धारा बह चली। शोक विवश कछु कहे न पारा, हृदय लगावत बारहि बारा। विधि मना और राव मन माही, जिह रघुनाथ न कान न जाही। शोक के विशेष बस होने के कारण राजा कुछ कह नहीं सकते। वे बार बार श्री रामचंद्र जी को हृदय से लगाते हैं और मन में ब्रह्मा जी को मनाते हैं कि जिससे रघुनाथ जी वन को न जाएं। सुमिर महेश सि कहे निहोरी, बिनती सुनहु सदा शिव मोरी। आसु सोस तुम वडर दानी, आरते हरऊ दीन जन जानी। फिर महादेव जी का स्मरण करके उनसे निहोरा करते हुए कहते हैं कि हे सदाशिव, आप मेरी विनती सुनिए। आप आशुतोष शीघ्र प्रसन्न होने वाले और अवधरदानी मोहमागा फल देने वाले हैं। अतः मुझे अपना दीन सेवक जानकर मेरे दुख को दूर कीजिए। तुम प्रेरक सबके हृदय, सोमत राम है देहु। वचन मोन तज रहे घर, पर हर शील सनेहु।
सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। दीन दयाल विरधु संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। आप प्रेरक रूप से सबके हृदय में हैं। आप श्री रामचंद्र जी को ऐसी बुद्धि दीजिए जिससे वे मेरे वचन को त्याग कर और शील स्नेह को छोड़कर घर ही में रह जाएं। अजसो होई जगत सुजसो न साहू, नरक परोवर सुर पर जाऊ। शब्द कुछ से सुहावहु मोही, लोचन ओट राम जन होही। जगत में चाहे अपयश हो और श्रेयस नष्ट हो जाए, चाहे नया पाप होने से मैं नरक में गिरूं अथवा स्वर्ग जाऊं, पूर्व पुण्यों के फलस्वरूप मिलने वाला स्वर्ग चाहे मुझे न मिले, और भी सब प्रकार के दुसह दुख आप मुझसे सहन करा लें, पर श्री रामचंद्र जी मेरी आंखों की ओट से दूर न हो। असमन गुनय राव नहीं बोला, पीपर पात सरिस मंडोला। रघुपति पितहि प्रेम बस जानी, पुण्य कछु कहे मातु अनुमानी। श्री राजा मन ही मन में इस प्रकार विचार कर रहे हैं, बोलते नहीं हैं। उनका मन पीपल के पत्ते की तरह डोल रहा है। श्री रघुनाथ जी ने पिता को प्रेम की बस जानकर और यह अनुमान करके कि माता फिर कुछ कहेंगी तो पिताजी को दुख होगा, देश काल अवसर अनुसारी, बोले वचन विनीत विचारी। तात कहूँ कछु करूँ ढिठाई, अनुचित क्षमव जाने लरकाई। देश काल और अवसर के अनुकूल विचार करके विनती वचन कहे, हे तात मैं कुछ कहता हूँ, यह ढिठाई करता हूँ, इस अनौचित्य को मेरी बाल्यावस्था समझकर आप क्षमा कीजिए। अति लघु बात लागे दुख पावा, काहु न मोई कहे प्रथम जनावा। देखे गोसाएं पूछो माता, सुन प्रसंग भय शीतर गाता। इस अत्यंत तुच्छ बात के लिए आपने इतना दुख पाया, मुझे किसी ने पहले कहकर यह बात नहीं जनाई। आपको इस दशा में देखकर मैंने माता से पूछा, उनसे सारा प्रसंग सुनकर मेरे सब अंग शीतल हो गए, मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई। मंगल समय शनि हवस, सोच परिहर्य तात। आयसु देव हर्ष ही कहे पुल के प्रभु गात। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। दीन दयाल विरधु संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। हे पिताजी, इस मंगल के समय स्नेहवश होकर सोच करना छोड़ दीजिए और हृदय में प्रसन्न होकर मुझे आज्ञा दीजिए। यह कहते हुए प्रभु श्री रामचंद्र जी सर्वांग पुलकित हो गए। धन्य जन्म जग शीतल तातु, पितहि प्रमोद चरित सुन जासु। चार पदार्थ कर तल ताके, प्रिय पितुमात प्राण समझा के। उन्होंने फिर कहा, इस पृथ्वी तल पर उसका जन्म धन्य है जिसके चरित्र सुनकर पिता को परमानंद हो, जिसको माता पिता प्राणों के समान प्रिय हैं। चारों पदार्थ धर्म अर्थ काम मोक्ष उसकी मुट्ठी में रहते हैं। आयसु पाल जन्म फल पाई, एहूँ बेगी होई रजाई। विदामा तो सनावो मांगी, चले हूँ वन है बोहरे पग लागी। आपकी आज्ञा पालन करके और जन्म का फल पाकर मैं जल्दी ही लौट आऊँगा, अतः कृपया आज्ञा दीजिए। माता से विदा मांग आया हूँ, फिर आपके पैर लगकर प्रणाम करके वन को चलूँगा। अस कह राम गवन तन कीना, भूप शोक वशो तरुण दीना। नगर व्यापी गई बात सुती छी, छुअत चढ़ी जनु सब तन बीछी। ऐसा कहकर श्री रामचंद्र जी वहाँ से चल दिए। राजा ने शोकवश कोई उत्तर नहीं दिया। वह बहुत ही तीखी अप्रिय बात नगर भर में इतनी जल्दी फैल गई, मानो डंक मारते ही बिच्छू का वे सारे शरीर में चढ़ गया हो। सुने भय विकल शकर नर नारी, बेली बेटा बज में देखे दवारी। जो जहाँ सुने धुने सिर सोई, बड़ विषाद नहीं धीरज होई।
इस बात को सुनकर सभी स्त्री पुरुष ऐसे व्याकुल हो गए जैसे दावानल वन में आग लग गई। देखकर बेल और वृक्ष मुरझा जाते हैं। जो जहाँ सुनता है वह वही सिर धुन के पीटने लगता है। बड़ा विषाद है, किसी को धीरज नहीं बंधता। मुख सुखाय लोचन श्रवहि शोकुन हृदय समाय। मनहु करुण रस कटकई उतई अवधि बजाय। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु सुत श्रथ अजिर बिहारी। दीन दयाल मृदु संभारी, हरहु नाथ मन संकट भारी। सबके मुख सूख जाते हैं, आंखों में आंसू बहते हैं, शोक हृदय में नहीं समाता। मानो करुणा रस की सेना अवध पर डंका बजाकर उतर आई हो। बोलो सियावर रामचंद्र की जय।